कफ जब बनता है तो बेसिकली पेट के अंदर ही बनता है, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि चेस्ट के अंदर क्रिएशन हो रही है, इसलिए हमें क्रिएशन को रोकना है। प्राकृतिक चिकित्सा के अकॉर्डिंग जितनी भी गर्म चीजें हैं वो अंदर जा करके आपके कफ को दबा देती हैं, जबकि हमारा है काम है उसको निकालने का कि वो अंदर से बाहर निकल जाए मेल्ट हो। तरबूज, खरबूजा, बेल पत्थर का जूस, नारियल पानी, संतरे का जूस, मौसम्मी का जूस, ये सारी चीजें आप बलगम में, कफ में हमेशा ले सकते हैं और इनको लेने से आपका कंजक्शन जो आपके चेस्ट में इन्फेक्शन हो गया था वो धीरे-धीरे खत्म होता जाएगा। बुखार, फीवर हो जाना तो हमारे लिए एक नॉर्मल सी बात है और ये होना चाहिए, इससे हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होती है। नमस्कार, D5 चैनल हिंदी देख रहे दर्शकों का मैं वंदना स्वागत करती हूँ। आज एक बार फिर हम जुड़े हुए हैं वरिष्ठ प्राकृतिक चिकित्सक डॉक्टर विजाता आर्य जी से। डॉक्टर विजाता, आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे इस प्रोग्राम में। नमस्ते वंदना जी। डॉक्टर विजाता, आजकल संक्रमण काफी फैल रहा है और ऐसे में लोगों को खांसी भी बहुत ज्यादा होती है, तो ऐसे में कफ ना बढ़े इसके लिए क्या करना चाहिए? कफ जब बनता है तो बेसिकली पेट के अंदर ही बनता है, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि चेस्ट के अंदर क्रिएशन हो रही है, इसलिए हमें क्रिएशन को रोकना है। बन रहा है पेट के अंदर, इसलिए हमें पहले तो ऐसी चीजें बंद करनी होगी जिससे कि कफ बन रहा है, क्रिएट हो रहा है। ठंडी चीजें हैं, चावल है, दही है, ये सब चीजें स्टॉप करके सबसे पहले आपको सिट्रिक एसिड फूड के ऊपर आना है। अब जिनको भी कफ बनता है मैं देखती हूँ चाय बार-बार पीते रहते हैं। चाय पीने से, गर्म चीजें खाने से उनको हल्का-सा रिलीफ लगता है कि थोड़ा-सा गले में आराम पहुँचा है। लेकिन प्राकृतिक चिकित्सा के अकॉर्डिंग जितनी भी गर्म चीजें हैं वो अंदर जा करके आपके कफ को दबा देती हैं, जबकि हमारा है काम है उसको निकालने का कि वो अंदर से बाहर निकल जाए मेल्ट होकर के। इसके लिए जितने भी फल हैं, जितनी भी सब्जियां हैं, जितने भी फ्रूट्स हैं, जूस हैं, उनको आप लेना शुरू कीजिए। किसी भी तरह की खांसी है, बलगम है, जुकाम है, तो आपको ठंडी तासीर की चीजें, जितने भी फल हैं, सब्जियां हैं, सलाद हैं, उनको स्टॉप नहीं करना है। कई बार लोग बहुत ज़्यादा गरम-गरम तरह के काढ़े, अभी मैं देख रही हूँ लोग तरह-तरह के काढ़े बना कर के ले रहे हैं और उससे उनको अल्सर बनता जा रहा है, हाइपर एसिडिटी की प्रॉब्लम होती जा रही है, गले में छाले हो गए हैं, उनको मुँह के अंदर छाले हो गए हैं। लोग तरह-तरह की चीज़ें उसमें हल्दी डाल कर के या अजवाइन के जो काढ़े पिए जा रहे हैं, ये अपने आप में बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है और गर्मी के अंदर जब हम अजवाइन लेते हैं, तो ये एकदम से चक्कर आता है इसको लेने के बाद। इसलिए कोशिश ये करें कि अजवाइन को आप अवॉइड करें, आपको कितना भी कफ है, कोल्ड है, कितनी भी खाँसी आ रही है, आप नारियल पानी, संतरे का जूस, मौसम्मी का जूस और घिया टमाटर का जूस, इस तरह के जूस आप लेंगे तो आपका धीरे-धीरे बलगम उखड़ करके बाहर आने लग जाएगा। इसलिए जो गरम-गरम काढ़े आप पी रहे हो, इससे देखें कि हमारी बॉडी को सूट हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर सूटेबल नहीं है आपको, कफ हो रहा है लेकिन धीरे-धीरे आपको गले में जलन होनी शुरू हो गई है, यहाँ पे एसिडिटी भी बननी शुरू हो गई है, तो आप उन काढ़ों को लेना बिल्कुल बंद कर दें। किसी भी तरह से गिलोय का काढ़ा गरम प्रकृति का भी होता है, ठंडी प्रकृति का भी होता है, इसलिए उसको भी ठंडा करके लें। थोड़ा उसमें सौंफ डाल लें। अगर सौंफ डाल करके लेंगे, तो वो आपको गर्मी प्रकृति पैदा नहीं करेगा। आजकल गर्मी का मौसम है और इस तरह की चीज़ें अगर आप खाएँगे तो बॉडी में हीट क्रिएट हो जाएगी। इसलिए कोशिश ये करें कि आजकल के जो मौसम के फल हैं, जैसे खरबूजा है, अपने आप में गर्म प्रकृति का है, लोग नहीं खाते हैं। कहेंगे खरबूजा खाने से तो हमें ठंड ना लग जाए, कहीं खाँसी हो रही है, बलगम हो रही है, कहीं और ज़्यादा ना बढ़ जाए। तरबूज नहीं खाते हैं, कहते हैं ठंडी प्रकृति का है ये तो। तरबूज, खरबूजा, बेल पत्थर का जूस, नारियल पानी, संतरे का जूस, मौसम्मी का जूस, ये सारी चीज़ें आप बलगम में, कफ में हमेशा ले सकते हैं और इनको लेने से आपका कंजक्शन जो आपके चेस्ट में इन्फेक्शन हो गया था, वो धीरे-धीरे खत्म होता जाएगा। जब भी आपको ऐसा लगे कि खाँसी बहुत तेज़ निकल रही है, बहुत ज़्यादा एकदम अटैक पड़ता है खाँसी का, बलगम निकलना चाहती है, तो तुरंत आप 1 जग भर के पानी पी लें और जल्दी-जल्दी पानी पी कर के तुरंत 90 डिग्री आगे झुक करके 2 उँगलियाँ गले में डाल करके उसको कफ को बाहर निकाल दें। जितना ज़्यादा ये कफ आपका बाहर निकलता जाएगा, आपकी छाती साफ हो जाएगी
और आपके फेफड़े एकदम से साफ हो जाएंगे, आपके बलगम बनना बंद हो जाएगा, मुकस बनना बंद हो जाएगा। सबसे अच्छा इसका इलाज है लंघन करना। लंघनम परम औषधम, ब्रह्मस्त्र उपवास। 1, 2, 3 दिन का फलाहार या रसाहार कर लें। ज्यादा क्रॉनिक कंडीशन है, ज्यादा आपको इतना सीवियर प्रॉब्लम हो रही है, तो 1 दिन तो बिल्कुल प्लेन वाटर फास्टिंग करें। पूरा दिन भर में आपको 5 बार कुंजल करना है, पानी पी करके वॉमिट करना है और हर बार गुनगुने पानी में 1-2 बूंद नींबू की डाल करके पीते जाना है। विटामिन सी खांसी की सबसे अच्छी दवाई है। जितना ज्यादा विटामिन सी जाएगा, उतनी जल्दी हमारी खांसी ठीक हो जाएगी। इसलिए गुनगुने पानी में 2-3 बूंद नींबू डाल करके ले। ज्यादा खट्टा ना करें। कई बार नींबू का बताते ही लोग बहुत ज्यादा नींबू डालना शुरू कर देते हैं। सिर्फ इतना नींबू डालें, हाफ, 1 नींबू में से 6 ग्लास पानी बनता है। तो आप इतना सा डालें कि आपको खटास महसूस हो। हल्का सा खट्टा है पानी, अदरवाइज ज्यादा खट्टा होगा तो आपको और ज्यादा एसिडिटी की प्रॉब्लम हो सकती है या प्रॉब्लम और ज्यादा बढ़ सकती है। इसलिए अल्कलाइन वाटर पीते रहें, पूरे दिन भर कुंजल करते रहें। पहले ही दिन में आपको बहुत ज्यादा रिलीफ महसूस हो जाएगा। खांसी में, अस्थमा में, किसी भी तरह की गले की प्रॉब्लम है, चेस्ट में कंजक्शन है, छाती में भारीपन रहता है, आपको ये सारी प्रॉब्लम आपकी कुंजल क्रिया करने से ठीक हो जाएगी। कफ आपका छाती में क्रिएट ना हो, इसके लिए पेट को साफ रखना है। उसके लिए एनीमा या बस्ती क्रिया का इस्तेमाल रोज करें, सुबह शाम दोनों समय करें, जिससे पेट आपका साफ रहे। मौसम के फल और सब्जियां बिना मौसम का नहीं खाना है। मौसम में जो भी चीज अवेलेबल हो रही है, आजकल धीरे धीरे आम आता जा रहा है। खांसी वाले लोगों को मीठा आम, खट्टा आम नहीं लेना है, लेकिन थोड़ा और मौसम आगे चला जाएगा तब और अच्छा मौसम आएगा आम का। जब बारिश हो जाती है उसके बाद आम अच्छा आता है। तो मौसम के जो भी फल है, खरबूजा, तरबूज, नारियल पानी, बेल पत्थर, ये सारी चीजें आप बिना रोक टोक के लें। मैं ये देखती हूँ कई बार लोग सारे फ्रूट सब्जियां बंद करके बैठ जाते हैं कि ये तो बहुत ज्यादा ठंडी प्रकृति का है। वो गरम गरम चाय, गरम गरम काढ़े पीते रहते हैं बार बार। उनको ऐसा लगता है कि गले में आराम मिल रहा है कुछ गरम गरम खाने से। लेकिन मेरे पास यहाँ इंदौर में कई पेशेंट आए हैं जिनको ऐसा गरम गरम खाने से पूरा गले में स्वेलिंग आ गई, पूरा गला सूज गया, गले के अंदर एक टुकड़ा भी आप निगल नहीं पा रहे हो, इतनी बुरी कंडीशन उनकी हो गई। छाती में इतना एसिड जमा हो गया वो गरम गरम प्रकृति की चीजें खाते खाते। इसलिए ठीक है, अगर आप हल्दी और गिलोय, नीम, सौंफ और थोड़ी सी उसमें काली मिर्च और तुलसी के पत्ते और अदरक, इसका काढ़ा बना लीजिए। काढ़ा बनाने के बाद भी इसको ठंडा कर लीजिए। हल्का सा गुनगुना जब हो जाए, थोड़ी क्वांटिटी में आप लीजिए, ज्यादा क्वांटिटी नहीं लेनी है। सुबह शाम दोनों समय थोड़ा थोड़ा आप ले सकते हैं अगर आपको ज्यादा प्रॉब्लम है तो। अदरवाइज थोड़ा थोड़ा लेने के बाद भी पूरा दिन भर आपको नारियल पानी, जूस, फल, सलाद, सब्जियां ये लेते रहना है, जिससे कि आपको धीरे धीरे विटामिन सी भी मिलता रहे। क्योंकि जो खांसी की मेन दवाई है वो तो मैंने बता दिया कि विटामिन सी ही है। जितना ज्यादा आप लेंगे इसको, उतनी जल्दी आपकी खांसी प्रॉब्लम जो कफ जमा है वो धीरे धीरे ठीक हो जाएगी। फिर उसके बाद एक चेस्ट पैक मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया था कि इस तरह से खादी की 2 पट्टियां ले ले या टॉवल ले ले, इसको पानी में डिप करके निचोड़ लें और निचोड़ने के बाद इसको पट्टी बना करके चेस्ट पैक लगा दें। किसी भी तरह का छाती में बलगम जमा है उसके लिए बहुत अच्छा है। इस तरह से आप रोल कर लें और ऐसे करके यहाँ से ला करके निकाल लें। एक कपड़ा इसी तरह से आप यहाँ बांध लें, दूसरा कपड़ा ले लें। ये आप खादी का लेंगे तो ज्यादा अच्छा है, खादी का टॉवल मोटा होना चाहिए और इसको आप चेस्ट पैक के रूप में लगा लें। एक कपड़ा फिर इसी तरह से यहाँ से लगाना और इसके ऊपर से कोई शॉल, इसी तरह से एक कपड़ा शॉल इधर लपेट लिया, एक शॉल आपने इधर लपेट लिया। यहाँ पूरा का पूरा क्रॉस हो जाएगा। ये चेस्ट पूरी हमारी ठंडे पानी की पट्टियां हैं ये, और इसको टाइट बांध लें। ऊपर से कोई शॉल लपेट दें। ये पहले भी मैंने वीडियो में बताया था। इसको चेस्ट पैक बोलते हैं। चेस्ट पैक लगाने के बाद रात को आप सो सकते हैं। दिन में लगाना चाहें तो दिन में लगा सकते हैं। इसका इस्तेमाल करने से जितना भी कफ जमा है छाती में वो धीरे धीरे बाहर निकलना शुरू हो जाएगा। जितनी भी एलोपैथी की मेडिसिन खाते हैं वो धीरे धीरे हमारे कफ को छाती में जमा देती हैं, बलगम जम जाता है
और वो छोटी-मोटी खाँसी, छोटा-मोटा जुकाम आपका ब्रोंकाइटिस और अस्थमा में कन्वर्ट हो जाता है। वो हमेशा के लिए आपको कफ परेशान करेगा जो दब जाएगा। इसलिए कोशिश ये करें कि कफ को दबाना नहीं दवाइयाँ खा कर के, कुंजल क्रिया करके बाहर निकाल दो, अपने भोजन में सुधार करो। डीप ब्रीथिंग की एक्सरसाइज, भस्त्रिका प्राणायाम बहुत लाभदायक है कफ के रोगों में। आपने लंबे गहरे श्वास लेने हैं, डीप ब्रीथिंग। लंबा श्वास भरा, थोड़ी देर छाती में रोका और निकाल दिया, फिर भर लिया, फिर होल्ड किया, फिर निकाल दिया। अनुलोम-विलोम प्राणायाम करें, थोड़ी देर जॉगिंग करें सुबह उठ करके। अगर सुबह 1-2 घंटे एक्सरसाइज, आसन, प्राणायाम, मेडिटेशन कर लिया जाए, तो वास्तव में आजकल जो रोग फैल रहे हैं, इनसे आपको घबराने की ज़रूरत होगी ही नहीं। और अगर आपको षटकर्म आता है, नेति, कुंजल, बस्ती और खाने का आहार चिकित्सा के बारे में आपको पता है, तो आप कितना भी टफ टाइम आ जाए, कितना भी परेशानियाँ चारों तरफ हों, आप घबराएँगे नहीं, बल्कि स्ट्रॉन्ग बने रहेंगे हर हालत में। और ये जो जितने भी प्रयोग आपको बताए जाते हैं, जलनेति करना है, कुंजल क्रिया करना है, एनिमा लेना है, पैक लगाना है, ठंडी पट्टियाँ लगानी है, ये सारी चीज़ें मिलकर के काम करती हैं। अब कई बार लोग पूछ लेते हैं कि क्या जलनेति करने से जुकाम ठीक हो जाएगा? खाली कुंजल करने से निकल जाएगा? जब तक डाइट ठीक नहीं होगी तब तक इन चीज़ों के रिज़ल्ट नहीं आते हैं। सुबह एक्सरसाइज़, हवा और धूप दोनों चीज़ें ज़रूरी हैं। आपको थोड़ी देर हवा खानी है, प्राणायाम करना है, फिर धूप भी लेनी है। सुबह की जो सनलाइट है सुबह-सुबह की, वो कफ के रोगों के लिए रामबाण इलाज है। उसके बिना तो सारे इलाज अधूरे हैं। इसलिए सुबह-सुबह की धूप, सुबह-सुबह की हवा। अब कई लोग जो सुबह जल्दी नहीं उठ पाते हैं, उनको तो ये परेशानियाँ बनी रहेंगी, उनका सिर भारी रहेगा, कफ की प्रॉब्लम रहेगी ही, क्योंकि सुबह का जो मौसम होता है, सुबह की जो धूप और हवा होती है, आधा काम तो हमारा वो ही ठीक कर देती है। खुली हवा में पार्क में जाकर के नंगे पैर टहलना, लंबे गहरे श्वास लेना, फिर जो सनलाइट होता है, उसको कम कपड़े पहन कर के पूरे शरीर के ऊपर लेना। जब घरों में रखे हुए गेहूँ, चावल हमारे धूप से ठीक हो सकते हैं, तो हमारा शरीर भी धूप से ठीक हो सकता है पूरी तरह से। आप शरीर के ऊपर रोज़ धूप लेना शुरू कर दीजिए। मिट्टी का लेप हम यहाँ पे करवाते हैं इंडोर पेशेंट्स को, बहुत अच्छा होता है, पूरे शरीर पे मिट्टी लगा कर के लिटा देते हैं उनको मिट्टी के अंदर 1 घंटे के लिए और बाद में उनको स्नान करवाते हैं। शरीर हमारा पंच तत्वों से बना है, मिट्टी, पानी, धूप, हवा और आकाश। और जब बीमार हो जाएँ आप, तो इन्हीं पंच तत्वों से उसे ठीक करने का प्रयास करें। एक बार सीखने के लिए आप ज़रूर प्राकृतिक चिकित्सालय के अंदर जाइए कि हम अपने डॉक्टर खुद बने, हमें किसी डॉक्टर की ज़रूरत ना पड़े। ऐसा हमारा प्रयास होना चाहिए और हमारा एक मुहिम, एक हमारा जो कार्यक्रम है, यही है। ये 7 दिन आपके ऐसे होंगे, जिसमें आप सिर्फ़ अपने रोग को ही ठीक नहीं करेंगे, हज़ारों लोगों को आप स्वयं ठीक कर सकते हैं। खुद डॉक्टर बन जाइए, अपने डॉक्टर बनिए, दूसरे लोगों को बताइए, क्योंकि इन चीज़ों के कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। नेति, कुंजल, बस्ती, मिट्टी की पट्टी, एनिमा, आसन, प्राणायाम, यज्ञ चिकित्सा, ये सब चीज़ें एक हमारा कल्चर था, हमारी संस्कृति हुआ करती थी, जिसे हम भूल गए हैं अब। योग विद्या को, आयुर्वेद को, प्राकृतिक चिकित्सा को, तो अब इनसे जुड़ने का समय वापस आ गया है। और जब भी कोई महामारी आती है, तो भले के लिए आती है, हमारे अच्छे के लिए आती है, हमें इससे लाभ उठाना चाहिए। अब हम जुकाम, खाँसी, साँस लेने की प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ढूँढ रहे हैं, लेकिन जो बरसों से हमने पेट के अंदर जमा किया हुआ मल है, बर्गर, पिज़्ज़ा, समोसे, उल्टा-सीधा नॉन-वेज खा कर के, ड्रिंक करके, अल्कोहल पी कर के, कोल्ड ड्रिंक पी कर के, पेस्ट्री, पैटीज़, आइसक्रीम खा कर के, जो हमने प्रॉब्लम क्रिएट की हुई है, जैसे कि अस्थमा है, कफ है, कोल्ड है, ये सारी कफ कोल्ड तो हमारे लिए वरदान है, बुखार फीवर हो जाना तो हमारे लिए एक नॉर्मल सी बात है और ये होना चाहिए, इससे हमारी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होती है। लेकिन बीपी, शुगर, थायराइड, किसी भी तरह का सोरायसिस, एक्जिमा, जो ये मेजर कॉज़ हैं, जो बड़ी-बड़ी प्रॉब्लम है, हमें इनका इलाज करना शुरू कर देना चाहिए। पहले ये ठीक हो जाएँगे, तो आपका कफ, कोल्ड, साँस लेने की जो आजकल की प्रॉब्लम आ रही है, इनसे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं होगी। मरते वही लोग हैं जुकाम-खाँसी में जिनकी इम्यूनिटी वीक होती है। ऑलरेडी बहुत ज़्यादा दवाइयाँ खा-खा करके वो रोगों को दबाते रहते हैं, फिर छोटा-सा बुखार भी अगर उनको आता है, तो फिर वो मर जाते हैं, नाम लगा देते हैं कि महामारी फैल गई है। महामारी कुछ नहीं करेगी आपका, आप अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाइए। जिसको बीपी है, शुगर है, 7 दिन में बीपी, शुगर ठीक हो जाते हैं।
7 दिन में प्राकृतिक चिकित्सा का जो कोर्स लेता है उसको बीपी, शुगर, थायराइड पूरी तरह 100% ठीक हो जाते हैं और जिनकी बीपी, शुगर की दवाइयाँ छूट जाती हैं, उनको किसी भी तरह की महामारी से डरने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी तरह के इन्फेक्शन में उनको कोई खतरा नहीं है। इसलिए आप निडर हो जाइए क्योंकि आधी सी प्रॉब्लम तो आपके डर से क्रिएट हो रही है। आप बस प्रकृति के साथ जुड़ना शुरू कर दीजिए कि हम जिएँगे जब तक प्रकृति माता के साथ ही जिएँगे और आपको कोई किसी तरह की प्रॉब्लम क्रिएट हो नहीं सकती। डॉक्टर विजाता, आपने हमें अभी बलगम वाली खांसी के बारे में बताया। क्या सूखी खांसी भी इसी तरीके से ठीक होती है या उसके लिए कुछ अलग उपाय करने पड़ते हैं? सूखी खांसी एक तरह का गले का इन्फेक्शन हो जाता है। तो जब भी आपको खांसी उठे, ऐसे एक ग्लास पानी का हमेशा अपने पास रखिए, बॉटल रखिए या ग्लास रखिए और एक सिप पानी बस सिप करना है जिससे कि गले में आया हुआ इन्फेक्शन आपका खत्म हो जाए। बस हल्का-सा पानी पिया, आपके गले में देखिए तुरंत ही आराम मिल जाएगा। इसलिए जब भी एक भी खांसी उठे, एक सिप पानी ले लीजिए। ये इतनी अच्छी होम रेमेडीज़ है जिसको हमने हजारों लाखों रोगियों पे अपनाया हुआ है। जैसे ही पानी पीते हैं तुरंत गले का इन्फेक्शन ठीक हो जाता है। डॉक्टर विजाता, आप हमसे जुड़ी, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। आपने हमें आज बहुत ही महत्वपूर्ण बातें बताई। थैंक यू सो मच वंदना जी। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार। ज्योतिष कोई टोना टोटका नहीं है, एक विद्या। जोशी है कोई जादूगर नहीं है, आपका अच्छा सलाहकार। कैसे कर सकते हैं आप अपनी समस्याओं का हल इस विद्या को जानकर? ये कोई ब्रह्म नहीं, एक साइंस। आपके ग्रहों में छिपा है आप ही की समस्याओं का हल। तो देर किस बात की? आइए देखते हैं अपना प्रोग्राम ज्योतिष एक विद्या।